मित्रों, आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस वस्तुतः हमारे देश के अंदर महाभारत काल से ही कुत्ता मनुष्य के साथ रहता है और उसका हमारे इतिहास के अंदर बहुत सिग्निफिकेंट रोल रहा है। और जहाँ जहाँ जो साहित्य उपलब्ध है उसके अंदर भी उनकी भूमिका एक वफादारी की बताई गई। लेकिन स्वतंत्र भारत के अंदर इस वफादार जानवर को किसी नियम के अंतर्गत उसकी चिंता करना, उसका देख रेख करना, उसका ध्यान रखना, उसकी ब्रीडिंग के संबंध में आवश्यक सावधानियां रखना, उसको रखने के स्थान के संबंध में चीज़ों पर विचार करना, ये सब बातें नहीं थी। इसलिए पूरे देश के अंदर कुत्तों के बेचने और ख़रीदने, उनके ब्रीडिंग करने और उनके रख रखाव का कोई नियम नहीं है। कोई कहीं पे भी दुकान खोल सकता है, कोई कहीं से भी अपनी गतिविधियां चला सकता है और कोई स्टॉक रखने की ज़रूरत नहीं है कि मेरे पास एक पर्टिकुलर ब्रीड का कितने कुत्ते थे, उसमें से मैंने किन को बेचा है, उसकी हेल्थ कंडीशन क्या थी, और इस प्रकार की सारी डिटेल्स न होने के कारण मंत्रालय को ऐसा लगा कि इसके संबंध में एक रेगुलेशन होना चाहिए। तो आज हम ये रेगुलेशन पब्लिक डोमेन में दे रहे हैं। ये रहेगा 1 महीने से ऊपर। इसमें सारे सुझाव फिर मांगे जाएंगे और विशेष करके जो डॉग लवर्स हैं वो अपना सुझाव दे सकते हैं। जो लोग उसका धंधा करते हैं, खरीद बेच करते हैं, वो कर सकते हैं। और हम कोशिश करेंगे कि आगे से ये सब कुछ ऑनलाइन होने लग जाए। कैश ट्रांजैक्शन अब धीरे धीरे देश में बंद होने की दिशा में है, जिससे उसका रिकॉर्ड भी रखना आसान रहेगा। उसे किसने ख़रीदा, कहाँ ले गया, क्या हुआ, उसकी चिंता हुई कि नहीं हुई। तो उसको लेकर के एक द प्रिवेंशन ऑफ क्रूएलिटी टू एनिमल्स, डॉग ब्रीडिंग्स एंड मार्केटिंग रूल्स 2016, इसका मिनट्स और इस नोटिफिकेशंस के डिटेल ये आपके सामने अभी रख दिए जाएंगे और आपको सर्कुलेट भी कर दिया जाएगा और ये वेबसाइट पे उपलब्ध भी रहेगा। और मैं चाहता हूँ कि इसी क्रम के अंदर हम हर 8-10 दिन बाद में कोई ना कोई एक चीज़ ऐसी रखेंगे जिससे कि धीरे धीरे एनिमल वेलफेयर के मामले में हम एक अच्छी कदम बढ़ाएं। और ये किसी हम लॉ के कारण नहीं बढ़ा रहे हैं। 15 अगस्त 1947 के बाद हमने एनिमल वेलफेयर नहीं सीखा है। एनिमल वेलफेयर इस देश को अनादिकाल से आता है और वो अपने यहाँ अपने जानवरों की, अपने घर में गाय, बैल, हाथी, घोड़े, कुत्ते, सबकी चिंता करता चला आया है। सोसाइटी बाय नेचर इस काम को करती है। इसलिए मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि यह हमें कहीं दूसरी दुनिया से बोरो करना है, ये कहीं से करना नहीं है। लेकिन एक स्वतंत्र भारत है और उसमें रेगुलेशंस हैं, उसमें कानून होता है। उस कानून के कारण अब एक उसका संवैधानिक ढांचा बने, इसके अंतर्गत ये एक लॉ आपके सामने है। क्या इसकी फीचर्स हैं, किस तरह की चीज़ों को ज़्यादातर आप लोगों ने इस तरह से आउटलाइन किया है और चाहेंगे लोग इस पर? विशेष करके ये प्रजनन की जो प्रक्रिया है, उसको रखने की जो प्रक्रिया है, और हमने इसको जब ओपन में डाला है तो अब आगे जा कर के लोग इसके खरीद, बिक्री, रख रखाव, उसके हेल्थ को लेकर के चलने वाले इश्यूज़, इन सब के लिए भी सुझाव देंगे और हम उन सबको जो ठीक होंगे उसको इनकॉर्पोरेट करके बाद में जो नियम बना करके फाइनल नोटिफिकेशन जारी करेंगे, उसके अंदर उन सब चीज़ों को इनकॉर्पोरेट करेंगे। कहने का तात्पर्य है कि डॉग ब्रीडिंग, डॉग केयरिंग, डॉग को रखना अपने घर में या डॉग की चिंता करना है, और उस दिशा में जैसे हम सोच सकते हैं इसके ऊपर कि आज इस टेररिज्म के युग के अंदर क्या हम
घर के अंदर जो कुत्ते हैं उन कुत्तों को एक विशेष ट्रेनिंग दे करके एक सोशल अवेयरनेस के अंदर हिस्सा ले सकते हैं क्या, या वो कुत्ते जो हैं वो थोड़ा बहुत भूमिका टेररिज्म के विरुद्ध कहीं रोल हो सकता है क्या। तो उसकी अगर मान लो 4 महीने की 2 महीने की ट्रेनिंग होती है और वो ट्रेनिंग दे करके अगर वो कुत्ता उसके लिए तैयार होता है, तो इस प्रकार के भी सुझाव लोगों ने मुझे दिए हैं। तो उन सारे सुझावों के ऊपर विचार करेंगे हम। केवल वो एक क्या डॉग यूनिवर्सिटी जैसी कोई चीज़ हो सकती है। आज सुबह मेरे को किसी ने एक ने कहा, मैंने कहा हाँ आप सुझाव दीजिए, नेट पे डालिएगा, हम उसके ऊपर विचार करेंगे, जिसके अंदर इन सब बातों पे सोचा जाए कि क्यों पुलिस का कुत्ता ही मोहल्ले में आकर के इस सब चीज़ों की चिंता करे, वहीं का ट्रेन डॉग इसको कर ले, क्योंकि वहाँ 5-6 डॉग पहले से हैं। तो हम उसके पूरे परिधि को बहुत बड़ा करना चाहते हैं और हम चाहते हैं कि ये रिसोर्स जो है ये अच्छे से पालने में भी काम आना चाहिए, सोशल सिक्योरिटी में भी काम आना चाहिए। मोहल्ले के अंदर शाम वाम रात बरात लड़कियां आती जाती हैं, उनकी सुरक्षा के अंदर पुलिस की भूमिका रहती है। मोहल्ले के अंदर जो पालतू जानवर होते हैं, वो पालतू जानवर अगर ट्रेंड होंगे तो निश्चित ही उनकी भूमिका भी बदलेगी, क्योंकि वो फिर घर के अंदर केवल शौकिया तौर पे नहीं रहेंगे, वो एक मोहल्ले के अंदर वॉचडॉग के रूप में काम करेंगे। तो एक बड़े व्यापक परिप्रेक्ष्य में इसको हम देख रहे हैं और उसको करना चाहते हैं, इसलिए आज ये खोला जा रहा है पब्लिक डोमेन में। आगे जितने सुझाव आएंगे उसके ऊपर हम विचार करेंगे।